हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर AK आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मेडिकल दोस्तों आज के वीडियो में एक ऐसा बेहतरीन कफ सिरप के बारे में आपको जानकारी दूंगा जो कि सारे कफ सिरप फेल हो जाते हैं तो उन कंडीशन में इस सिरप को डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं और मात्र 1 2 3 खुराक में ही ये रिज़ल्ट दे देता है, यानी कि भयंकर से भयंकर खांसी को ये ठीक कर देता है। जी दोस्तों, आपने सही सुना। चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए उस प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों वो प्रोडक्ट है टेरिसिप ए के नाम से ये मार्केट में आता है। दोस्तों 100 ml के बॉटल पैक में होता है ये, साथ ही ये शुगर फ्री होता है। और इसकी कंपनी की बात करें तो इसे जो है न्यूराकल लाइफ साइंस केयर कंपनी द्वारा इसे मार्केट में बेचा जाता है। 100 ml बॉटल की प्राइस की बात करें तो लगभग जो है ये 90 रुपये में आपको मिल जाता है। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसमें अच्छे अच्छे साल्ट डाले गए हैं जो कि ख़ास तौर से तो ये सांस फूलना और गीली खांसी की समस्या यानी कि कफ जकड़न में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन कई बार जो है ये सूखी खांसी में भी अच्छा रिज़ल्ट देता है। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg डाला गया है। टर्बोटिलिन सल्फेट इसमें 1.25 mg डाला गया है। गोफेंसिन इसमें 50 mg डाला गया है। मैंथोल 1.5 mg डाला गया है। यानी कि इस तरह के बेहतरीन साल्ट को डालकर टेरिसिप ए कफ सिरप को बनाया गया है। दोस्तों इसके फ़ायदे की बात करें तो ये उन लोगों में चलाया जाता है जिनको निमोनिया या फिर अस्थमा की शिकायत रहती है, सांस फूलता है, खांसी काफ़ी ज़्यादा आती है, जकड़न काफ़ी ज़्यादा सीने में लगता है, गले में कफ काफ़ी ज़्यादा इकट्ठा रहता है। उन्हीं कंडीशन में डॉक्टर लोग इसे प्रिस्क्राइब करते हैं और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। मात्र 2 से 3 खुराक में ये खांसी को पूरी तरह से बंद कर देता है और दोबारा आपको खांसी नहीं आती। दोस्तों कई बार जो है डॉक्टर अपने अनुभव के अनुसार इसे सूखी खांसी में भी देते हैं। कई बार ड्राई कफ वाले कफ सिरप नहीं काम करते तो उन कंडीशन में इसे सूखी खांसी में भी दिया जा सकता है और बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलता है। इसके साथ एक एंटी एलर्जिक ड्रग देने के बाद इसे दिया जाता है। ये आपको 60 ml और 100 ml के फाइल में मिल जाता है। 60 ml वाला बच्चों के लिए आता है, 100 ml वाला एडल्ट यानी कि बड़े लोगों में चलाया जाता है। बहुत से कफ सिरप लेंगे आप तो शुगर फ्री नहीं होता है, इसमें शुगर फ्री भी है, यानी कि इसे शुगर के पेशेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में तो इसे जो है एडल्ट में 10 ml दिन भर में 3 बार दिया जाता है, यानी कि सुबह दोपहर शाम। बच्चों में अगर देना चाहते हैं तो बच्चों में भी चल जाएगा, जो 2 या 3 साल के बच्चे हैं या 4 साल तक के बच्चों में 2.5 से 3 ml 3 बार देना चाहिए। अगर 4 या 5 साल के बच्चे हैं तो 5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन दोस्तों इसमें एम्ब्रोक्सोल है तो कई बार लोगों को सुस्ती लगने लगती है, हाथ पैरों में कंपन स्टार्ट हो जाता है। तो अगर इस तरह की दिक्कत दिखती है तो आप इस दवा को बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से जाकर मिलें। तो ये दोस्तों टेरिसिप ए कफ सिरप के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।